अगर मैं आपको बताऊं, ये केक मैंने बस 8 मिनट में बनाया है, जो कि नो शुगर, नो मैदा, नो ऑयल है इसमें। बेसिक इंग्रेडिएंट से बनाएंगे, लाइक ओट्स पाउडर, बनाना, डेट्स, कोकोआ पाउडर, पीनट बटर, थोड़ा सिनेमन और बेकिंग पाउडर। ज़्यादा कुछ करना है नहीं, बस डेट्स और बनाना को ब्लेंड करो, सबको एक साथ मिक्स करो। एंड ये बैटर हमारा 2 मिनट में रेडी है। मिक्स करके बैटर को माइक्रोवेव या फिर ओवन में आप 8 मिनट के लिए बस डाल दो, और ये हमारा गिल्ट फ्री चॉकलेट केक रेडी है। इस पे आप टॉपिंग्स में आप कुछ भी आपके हिसाब से डाल सकते हो। मैंने यहाँ पे आलमंड्स डाला है, चलो ट्राई करो।